Namaste friends, a warm welcome to today's session. And we are so like my hair are raising because we have Dr. Balekar sir with us in our community session, and it's a proud moment for Saiji Yoga community to have him share his experience, his vast experience on the topic of effects of dhyana, effects of meditation. So without wasting much time, I would like to introduce him. You all must be knowing about him, but let me introduce him formally. So Dr. Balekar sir is an Ayurvedacharya and has done his master's in counseling and psychotherapy. He has been working as an assistant professor in Kaivalyadham, Lonavala. And he is author of very famous books like Path of Vipassana Meditation, which he has recently released. But apart from that, Prana and Mudra in Meditation, Anatomy, Physiology of Yoga, which is my favorite book, which I refer to it. And I would request you all to read his books because they are so simple in language, not so complicated in language, and you can easily understand the concepts which are there. And he's my favorite because he is one of the few teachers who talks about injuries in asanas. So without wasting much time, sir. Okay. So are you getting my voice clearly? So please turn on your videos so that I will see. Yes, sir. You all. Are you all? It's possible. Are you okay. So today we will discuss about the scientific aspect of dhyana or scientific aspect of meditation. I will try to explain in both language, in English and Hindi, mixing so that it becomes easy to understand the concept. As we also know the term dhyana, we are using the common word dhyana. I will explain that the Patanjali explained the process of meditation under three headings: dharana, dhyana and samadhi. Okay, but before that, you see, meditation is the, you know, modern word. According to Patanjali, this is something inner mechanism. So this is called as a antaranga sadhana or antaranga yoga, as the subtle part of the yoga, dharana, dhyana and samadhi. When all three things are combined, that becomes the meditation. Okay, we will see some practical, you know, facts about the meditation. So many people, when they start the practice of meditation, they adopt any posture, they close the eyes and they start meditation. And you see, in the yoga hall, the first experience is that after 5 minutes, 10 minutes, someone is snoring. This is the first experience to yoga teacher also, and to other people also, that someone get good sleep. And many people ask me that when we close the eyes and we start the meditation, after 5 to 10 minutes, I get sleepiness, or there is a tendency just to lie down and go in sleep. Is it normal or abnormal? And I say that it's a beginning, and in the beginning, this is to some extent normal, because many people, they start their meditation experiment when they are stressed, they are having some sort of stress, anxiety, depression, and their body is fatigued due to oversympathetic activation. So the first need of body is not higher senses. The first need is relaxation. And that's why the first effect of meditation is the relaxation. And that's why the sleep mechanism is stimulated. And this is the positive sign that meditation is going toward the relaxation. After deep relaxation, when in that state you meditate, you will meditate for higher senses. And that's why in the beginning, if you close the eyes and you start meditation, and if you find some sleepiness,
nothing bad in that. Okay, day by day as you get relaxed, then you need less sleep, and then that sensation of sleepiness goes. Otherwise what happen, you see, there is a physiological mechanism. You close the eyes, and as you close the eyes, you make the blackout, and then as you make the blackout, the normal sleep mechanism get stimulated in some people. So their melatonin and serotonin get secreted as you make the blackout by closing the eyes. And that's why in some people, even though they are relaxed, but they find such blackout effect, then for them we say that intermittently you little bit open the eyes, or you try to see toward the tip of the nose, ardhon milit drishti, something like this. But I will say, you just go on meditation day by day, you will find this less sleep, and you will enjoy the meditation. You will keep your consciousness as long as possible. Then the second problem in the beginning, the people frequently ask me that when I start meditation, I try to concentrate on that object of meditation, but so many thought comes in the mind. And my concentration is disturbed by thoughts. I am not able. So many people cry, they say, what is meditation in half an hour? More than 25 minutes, I was in thoughts, various variety of thoughts. How to control that? And here, if there is a yoga hall and one yoga teacher is conducting the session, sometimes there is a, something funny order, that yoga teacher says that, now don't bring any thought in your mind. If yoga teacher instruct in this way, what they will do? And they will give voluntary order to the mind, don't bring this thought, don't bring that thought. And unfortunately, some thoughts which they don't want, that comes. And there is a game, there is a play, conflict between himself, that how to avoid the thoughts. I will say that don't get frustrated or don't get confused. Just accept this is the fact. Your concentration is not disturbed by thought, because before meditation, what was the condition? Before the meditation, there was a chain of continuous thought. And once you start the meditation, then in between, you are breaking the continuous chain of thought. So for 2 seconds, for 3 seconds, you are on the object. Sometimes for 7 seconds, 8 seconds, you are on the object. This is your victory. Don't expect that in the beginning that your mind will remain stable on particular object for 10 minutes. Even it remains stable for 12 seconds to 24 seconds, it becomes a big achievement in the meditation, and you may turn into the samadhi. So accept this fact. Even Gautam Buddha, Shankaracharya, when they were performing the practices of meditation, that doesn't happen within first experiment. Why he sat for 5 years in the banana or that bodhi tree? Not necessary. But also he made the practice. So what is your duty when you choose any object of meditation? For example, breath awareness, for example, body awareness. So when you take any specific object, as possible, try to stay on that object. As possible, see the word. You can make 3 underline for that. Jitna ho sake utna us par raho. If mind goes elsewhere in the thoughts, be aware, and once you are aware, come back. And again start to stay on the object. This will happen for 10 times, 20 times, 100 times. Don't worry. It is the process, and you have to go through that process, as Shankaracharya and Gautam Buddha also gone through this process. So as you repeat the practice of meditation, as you do it repeatedly, regularly, then day by day, what is your experience? That now the mind stays on the object for a longer time, and even it goes in the thoughts, immediately you become aware and you come back. So in the beginning, when mind was wandering in the thoughts, after 5 minutes, you become aware. After 10 minutes, you become aware. But now, within few seconds, you become aware and you come on the object. So now the graph of meditation get changed. Now, in that half an hour meditation, much of the time, you stay on the object, and less of the time, you stay in the thoughts. This is your progress. And you see,
even though there are thoughts, not every time that thoughts are disturbing your body. Because once you learn to stay on the object, and once you train your mind to go apart from the thoughts, the effect of those thoughts become less. That means the thought become weak. Weak thought means what? Weak thought means now those thoughts, even though they appear in the brain, they appear in the mind, that doesn't disturb the brain function, that doesn't disturb the body function. Okay, so these are innocent thoughts, whether they are or not, it doesn't matter. And that's why you see, even though some thoughts are there, still you get the calmness, you get the peace. Okay, so what is in your hand? Dharana is in your hand. Later on, that dhyana and meditation, these are some automatic stages that will appear. I will explain that. But right now, to do dharana, that is your voluntary activity. You just work on it. Day by day, you will turn into the stage of dhyana and meditation. I will give one example that when you want to sleep, exactly what you do? Are you giving voluntary order to the brain that now go in sleep? And suddenly you go in sleep. It doesn't happen. You just close the eyes. You make the environment. And then automatically brain start to secrete some chemicals and that induces sleep. Same thing will happen in meditation also, that you just work on the object. Whatever you choose the object of meditation, you try to fix your mind on the object as possible. Again, I am underlining this word as possible. बस यही एक्सरसाइज है, करते रहो. सो मेक सम शॉर्ट प्लान्स. फॉर एग्जाम्पल ब्रेथ अवेयरनेस है, तो आई विल डू दिस ब्रेथ अवेयरनेस फॉर 10 मिनट. आई विल काउंट द ब्रेथ अप टू 100. सो मेक ए स्मॉल प्लान बट डू रिपीटेडली. नाउ हियर इज द की. यू मेक द स्मॉल प्लान बट डू रिपीटेडली. दैट मीन्स दैट स्मॉल एक्सपेरिमेंट ऑफ 10 मिनट्स, 15 मिनट्स और 20 मिनट्स, इफ यू रिपीट thrice a day, four times a day. For example, I always say that you perform 20 minutes meditation breath awareness. So in 20 minutes, you will count the breath up to 200. In this way, you follow at least three experiments every day, 20 minutes in the morning, 20 minutes in the afternoon, 20 minutes in the evening. Okay, so that means you repeat that process for three times a day. So that means in this way, if you work for 1 month, so up to 13th May, you will completed 90 experiments. And you see, what is the importance of repetition? So when you repeat same process, that stimulate your brain for same mechanism to stimulate or to secrete some calming chemicals. Okay, so every time your small experiment is stimulating your brain to secrete calming chemicals like serotonin, endorphin, GABA, GABA, gamma aminobutyric acid. Okay, so day by day, you know, your experiment increases, and now the brain adopt the automaticity of formation of those chemicals. So now those chemicals get formed inside the brain automatically. Okay, it becomes easy phenomena for the brain. It becomes habit of the brain, and now brain start to secrete those chemicals and in large quantity, and that means this is new automaticity you created, and now this chemical stays in the liquid of the brain, CSF, for a longer time, and because of which their action gets sustained. It sustains. So in the beginning, when you do 20 minute meditation, the effect of lightness, calmness remain up to half hour, hardly up to 1 hour. But in this way, every day if you repeat for three times, and in this way you follow for 3-4 weeks, so after completion of 70-80-90 experiments, now those chemicals get formed inside the brain, and that become automatic phenomena. Okay, and this is the new programming you created in the brain. So it become habit of brain cells to create those chemicals and store in the brain liquid, and because of that, the action, now action or that result of calmness, which was
for half an hour, 1 hour in the beginning. Now that effect is sustained for many hours, and one day will come that you will experience that lightness throughout 24 hours. So calmness become your habit. Lightness become your usual experience. This is how you stabilize the brain centers, or you quieten the brain centers. Otherwise, you see, the people live in the stress. They have stress mechanism. So they have irritable brain centers, emotional centers, and they adopted the habit of irritability. And because of that, without cause, the person is disturbed. लोग बोलते पता नहीं मुझे गुस्सा क्यों आता है लेकिन आता है पता नहीं मैं इतना इरिटेट क्यों हो जाता हूँ पता नहीं मेरे मुंह से ऐसे कैसे निकल जाता है बिकॉज ऑल दिस बिकेम ऑटोमेटिक हैबिट ऑटोमेटिक मैकेनिज्म्स एंड नाउ इट योर मेडिटेशन विल वर्क ऑन दोज ऑटोमेटिक मैकेनिज्म्स एंड ऑल दिस बैड प्रोग्रामिंग विल गेट विथड्रॉल डिसॉल्व एंड न्यू प्रोग्रामिंग ऑफ पीस विल कम So what is your first positive experience in the meditation? The lightness and calmness. And day by day, you will find more and more lightness, more and more calmness, and that gets sustained for a longer time. If you make the 10 levels of lightness, you will find more and more lightness every day. At once, in advanced state, you will find total lightness. That means at that time you feel your body like a cotton, weightless cotton. You will feel your body that it become weightless and moving in the air. Exactly, it is not moving in the air, but it is a feeling that appears. But right now condition is that you are familiar with the heaviness, and heaviness become your regular phenomena. You accept that heaviness, and you consider this is your usual state. But when you start meditation and when you continue the practice, then day by day you come to know that this is lightness, this is calmness. Kitna halka lag raha hai, aur halka lag raha hai. So day by day aap aur halka mehsoos karoge. This is growth in meditation. So ye baatein hain. After all, you see, you are changing the brain mechanism. Hamare brain mein emotional center se pain center and pleasure center. And you made so many conditionings, so many programmings. अगर मुझे ये मिलता है तो मैं खुश रहूंगा अगर ये मुझे नहीं मिलता है तो मैं खुश नहीं रहूंगा अपने conditions बनाए हैं और इसीलिए the centers, they are working according to their need and fulfillment theory. And you see, what is the natural phenomena? Natural phenomena is to remain in the state of pleasure without any conditioning. And in meditation, you train your pleasure center that without any conditioning, you just remain activated as per your habit. So you create the habit of sustained activation of pleasure center without any condition. This is a new habit you create. तो बातें ऐसी हैं कि meditation में हमारे brain के अंदर के कुछ centers के programming हम इस प्रकार से बदलने वाले हैं तो पहले पहले इस पर ध्यान दे दो पहले ही कुंडलिनी के बारे में मत सोचो नहीं तो लोग ऐसे मेडिटेशन की बुक पढ़ते हैं तो किसी लोगों ने मेरी कुंडलिनी जागृति ऐसी हो गई तो फिर ऐसे कुछ भयानक शब्दों में लिखा हुआ होता है कि फिर मैं ऐसा बैठा था फिर मेरे सैक्रम में ऐसा गर्म होने लगा फिर मेरे स्पाइन से कुछ ना कुछ ऐसे ऊपर आते गया जो स्नेक जैसा था कुछ ना कुछ ऐसे बड़े बड़े शब्दों में वो लिखा हुआ होता है और बाकी के लोग फिर क्या करते हैं दे ट्राई टू कॉपी एंड पेस्ट कि उनको जो अनुभव हुआ है वैसे कि वैसे मुझे आने दो दैट इज देयर इमेजिनेशन अरे ऐसा होता है तो मैं कहता हूं कि ऐसे ये कुंडलिनी और उसकी जागृति ये सांकेतिक वर्ड्स है दीज आर द मेटाफोरिक टर्म्स एंड यू सी इन द फील्ड ऑफ मेडिटेशन यू डोंट नीड टू डिफाइन और डिस्क्राइब that kundalini chakras and their activation don't describe let it should be a natural phenomena ne to kuch log aise bayan mudraye karte bayanak sharir ko klesh dekar ki udyan karo aur aise rok ke rakho aur usse kundalini upar aise chhalang lagati hai maine ek aise kitne concept dekhe ek ne kaha dekho kundalini kahan hoti hai sakram mein so if you do shirshasan
then by gravity it will come easily in the brain. So do Shirshasan. मैंने कहा अच्छी बात है, तो छोटे बच्चों को हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे तो जितना जल्दी हो सके वो जागृत हो जाए. बट इट इज अ मेटाबॉलिक टर्म, सो डोंट गेट इन्फ्लुएंस्ड बाय सच थिंग्स. जस्ट बी अवेयर अबाउट द कामनेस. मैं कहता हूं कि खेतों के लिए अगर अच्छी जमीन है तो फसल आने ही वाली है, बस बीज डालो. दैट मीन्स क्रिएट द पॉजिटिव एनवायरमेंट. अगर वर्षा ऋतु है, खेतों की अच्छी आपने मरम्मत की है, तो बस बीज डालो और देखते रहो, सब अपने आप फसल उगती है. सेम थिंग, नाउ द ब्रेन विल शो द फिनोमेना ऑफ हायर सेंसेस, बट फॉर दैट ब्रेन नीड वन कंडीशनिंग, वन एनवायरमेंट. एंड व्हाट इज दैट एनवायरमेंट? द कामनेस, पीस. आपके हाथ में वही है. सो in the first stage the agenda of your meditation should be to get calmness. aur is par dhyan rakho ki meditation se jo shanti mili hai wo shanti zyada se zyada samay tak mere 24 ghante ke kriya kalapon mein sthir hai. nahi to kaise hota hai, dekho unki shanti sirf yoga hall mein hoti hai ki aise 1 ghanta meditation kiya to they have bahut acha experience, aaj pehli baar mujhe aisa laga ki main bahut unche लेवल पर गया हूँ वगैरह वगैरह. और वही लोग जैसे बाहर आते हैं, देखते हैं मैं चप्पल कहाँ रखी है, किसने उठाई, अरे उनकी शांति 2 मिनट में भंग हो जाती है. यही कहता हूं कि जो शांति है उसको पकड़ के रखना है, यानी उसको सस्टेन करना है. वो आपके दिन भर के कामकाज में आप अवेयर रहो कि इन ऑल सिचुएशन यूअर पीस रिमेन स्टेबल, दिस इज यूर विक्ट्री. कोई भी व्यक्ति अगर 24 घंटे तक पूरा शांत रहे, बिट लगा कि आज के पूरे 24 घंटों में मैं किसी के ऊपर क्रोध नहीं करूंगा, किसी को डांटूंगा नहीं, किसी को आवाज चढ़ा के बात नहीं करूंगा, अगर इफ यू फॉलो फॉर 24 डेज, दैट पीस विल आल्सो वर्क्स. कि हाउ मेनी योगीज आर देयर विदाउट मेडिटेशन, दे जस्ट फॉलो द कॉन्शियस मौना, दे जस्ट रिमेन इन मौना for few days and they get the state of samadhi. Because what you need exactly, you need the peace, relaxation of brain. Your nerve cells, your cortical cells become more active, more efficient when you are in the peace. Unfortunately, what happened, you see, you exhaust your brain cells in stress mechanism. कितना विचार करते हो, ये ऐसे कैसे होगा, क्या होगा, अभी कोरोना आ गया, कोरोना के बाद ये आएगा, अभी यूक्रेन का वॉर चल रहा है, पूरे जगत के प्रॉब्लम आपके ब्रेन के अंदर. जरा लोकल में देखो लोग कैसे ऐसे एक दूसरे के पास बैठे ना, कि पूरे आधे एक घंटे में पूरे वर्ल्ड की सैर हो जाती है कि ऐसे कैसे चल रहा है, अरे इन देशों में ऐसा चल रहा है, अब क्या होगा, अब यहाँ पॉलिटिक्स ऐसा चल रहा है, अब ये यहाँ ऐसे लोग बोल रहे है, अब यहाँ दंगा हो गया, ये दंगा प्रसाद हो गया. बस पूरे आधे घंटे में जो चर्चा होती है उससे केवल इरिटेशन, और वो इरिटेशन लेकर अपने अपने स्टेशन पर उतरते हैं और घर को लेके जाते हैं. क्या फायदा, इससे तो बेहतर था कि उस लोकर में थोड़ा माउंट रखे, थोड़ा ब्रेथ अवेयरनेस करे. दैट मीन्स बी अवेयर अबाउट योर रेगुलर यू नो इंटरैक्शंस एंड फाइंड आउट वेदर यू डिस्टर्ब्ड, हाउ यू डिस्टर्ब्ड, वेर एवर यू डिस्टर्ब्ड, यू जस्ट बी अवेयर अबाउट दैट. तो मैं यही कहता हूं कि मेडिटेशन करने वाले लोगों ने अपने डेली रूटीन को थोड़ा चेक करना चाहिए. हमारे गुरुजी बताते थे कि रिवीजन ऑफ द डे, रिवीजन ऑफ द डे मींस रोज शाम को थोड़ा बैठो आंखें बंद करके और याद करो पूरे दिन भर के क्रियाकलापों को, याद करो गुड मॉर्निंग से लेकर अभी तक, और देखो वेर एवर यू फॉलोड सम रिएक्शंस, वो कितने इंटेंस थे, मीडियम थे, सॉफ्ट थे, कितने डिस्टर्बिंग थे. एवरी डे यू try to make the revision, इसका बहुत फायदा होगा. After 2-3 weeks you will find and you will come to know, you will realize that whatever I am producing reactions throughout the day verbally, body language, 90% reactions are unnecessary that I could avoid. यानी उन reaction ने मेरे brain को disturb करने के सिवा और कुछ किया ही नहीं.
That means you are following some unnecessary work. I'm not saying this is a good or bad. I'm saying unnecessary. Your unnecessary reactions, and that become habit. So you become aware about that. And through meditation, regular meditation, aapki antarmukta badhegi, your introvertness will get improved. And you become easily aware about those things, your own reactions. And then once you realize that this is not necessary to react in this way, you will apply in your daily routine. So day by day, these unnecessary reactions become less. This change your life. Aap, jab aap samajh jate ho ki 90% pratikriya hai, main yu aise hi de raha ho jiski zarurat nahi thi, jiska koi fayda bhi nahi, ulta tota hi hai. Jab aapko pata chalta hai, to aap usko apne aap reset karne lagte. Phir bhi dekho, din bhar ke situation mein aapko thoda gussa tha, lekin turant aap अवेयर हो जाते कि नहीं जरूरी नहीं. कभी कभी ऐसा लगता है मैं बोलूं और अचानक आपका मन कहता है नहीं, ये समय नहीं है, जरूरी नहीं है. दिस इज अवेयरनेस. दिस इज द सेकेंड रिजल्ट ऑफ मेडिटेशन, कि आपकी शांति स्थिर कैसी रहेगी. यू बिकम अवेयर अबाउट दोज सिचुएशन, इन दोज सिचुएशन दैट यू आर गोइंग टू डिस्टर्ब, प्लीज कम बैक. आपका मन आपको रोकेगा, कह रहे छोड़ो कुछ मत बोलो, अरे छोड़ो वो ऐसी प्रतिक्रिया मत दे दो. You will become aware about your all reactions. Or agar aisa kiya, then you will make the proper, you know, environment inside the brain for higher senses. Aakhir kaam to wahi karne wale hai na. Jo cortical cells, jo neurons, they are working right now to experience the external world and then to make some analysis and to take decision. Same cells will work for higher senses. But they need some conditioning. That means they need some sort of, you know, environment to grow up in that potential. कभी कभी आप देखो, ये बहुत गहरी बात है, जिन लोगों को मेडिटेशन ये नाम मालूम भी नहीं, जो लोग करते भी नहीं, वो लोग भी कभी कभी अपने नींद में डीपली रिलैक्स हो जाते हैं. And they achieve that ideal relaxation in the brain. And that's why after that relaxation, when they are coming towards the conscious state, is beech mein kuch na kuch intuitive dream aa jate hai. Wo apne sapne mein aise kuch dekhte, phir jaag aati hai. Aur kuch dino ke baad ya kuch ghanto ke baad, mano thoda time hone ke baad, unko pata chalta hai ki jo, aray ye to maine sapne mein dekha tha. Aray mujhe sapne mein click hua tha. इसका मतलब क्या है कि आप मेडिटेशन भी नहीं कर रहे हैं तो भी व्हेन योर ब्रेन इज डीपली रिलैक्स्ड देन दैट ब्रेन सेल्स शोज इंट्यूटिव फिनोमेना. बस उनको रिलैक्स करने की जरूरत है. आप कभी कभी ऐसा देखो कि गांव की आपकी मामी या मौसी या मम्मी होती है, वो वहां से फोन करती है, बेटा तुम ठीक हो ना? आप कहते हैं हाँ ठीक हो. बोलते नहीं, मैंने सपने में देखा तुझे थोड़ी चोट आई है. ओके, नहीं नहीं कल मैं जरा गाड़ी से थोड़ा सा स्लिप हुआ था, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा लग गया है. लेकिन आपको लग गया है मुंबई में, लेकिन आपकी मम्मी को वहां फील हुआ है ना. ये है इंट्यूशन, ये है ताकत न्यूरॉन्स की, और ये ताकत मेडिटेशन से अभिव्यक्त हो जाती है. वैसे आम जिंदगी में भी कोई साइंटिस्ट अगर किसी डिस्कवरी को पाता है तो उस वक्त भी उसके न्यूरॉन्स जो है वो उस हायर पोटेंशियल को टच करते हैं. जैसे एक साइंटिस्ट ने बेंजीन मॉलिक्यूल ढूंढ लिया, ऐसा हेक्सागोनल, उसको पहले सपने में देखा उन्होंने, और जब उसको फिर कॉन्शियस हो गया वो भूल गया, अरे मैंने क्या सपने में देखा था. फिर दूसरे दिन वही सपना आ गया, वही सपने में उन्होंने देख लिया, फिर सवेरे उठा भूल गया. तो तीसरे दिन क्या किया, सोते वक्त हाथ में पेन रखा और यह संकल्प किया कि जब सपने में दिखेगा मैं सपने में लिखूंगा तो याद रहेगा. और तीसरे दिन भी वो सपना आ गया और उन्होंने सपने में वो ड्रॉ किया और वो याद रहा सवेरे. तो सवेरे उठने के बाद तुरंत उन्होंने वो कागज पर ड्रॉ कर दिया और ये डिस्कवरी हो गई. इसीलिए मैं कहता हूं कि एग्जैक्टली व्हाट यू आर डूइंग थ्रू मेडिटेशन, यू अचीव द डीप रिलैक्सेटिव स्टेट ऑफ द ब्रेन सेल्स, इट रिचार्ज्ड कंप्लीटली एंड देन दे शो देयर रियल. आज वही बात होती कि जो डीपली मेडिटेट करते हैं, अभी साइंटिस्ट ने
न्यू साइंटिस्ट ने जब कोई प्रयोग किए तो उसमें उन्होंने देखा कि जो लोग सालों सालों से मेडिटेशन कर रहे हैं उनके ब्रेन में आखिर अलग एनाटॉमिकली कुछ हुआ है क्या, कौन से सेंटर्स ज्यादा एक्टिवेट हुए हैं, कौन से सेंटर्स में फर्क पड़ गया। तो उनने देखा कि इन लोगों में जो ब्रेन का जो बाहर का लेयर है जिसको हम कॉर्टेक्स बोलते हैं, जिसको हम ग्रे मैटर बोलते हैं, आखिर वो ग्रे मैटर क्या है, इट इज द बंच ऑफ न्यूरॉन्स एंड ग्लियल सेल्स, ठीक है, वो ग्रे कलर के होते हैं इसके लिए उसको ग्रे मैटर बोलते हैं। और उन्होंने ये देख लिया कि द पीपल हु आर परफॉर्मिंग मेडिटेशन फॉर मेनी ईयर्स, इन दोज पीपल दैट कॉर्टेक्स बिकम मोर थिक, तो ग्रे मैटर का जो लेयर है वो बहुत थिक हो चुका है, दैट क्लियरली इंडिकेट्स द इंक्रीज इन द नंबर ऑफ न्यूरॉन्स, इंक्रीज इन द नंबर ऑफ ग्लियल सेल्स, सपोर्टिव सेल्स भी बढ़ गए हैं। तो जैसे अगर दूध रखा तो दूध के ऊपर का जो मलई होती है उसका लेयर पहले थिन होता है और जैसे जैसे समय जाता है वो थिक हो जाता है। सेम थिंग दैट इफ यू आर परफॉर्मिंग मेडिटेशन एंड इफ यू अचीव द स्टेट ऑफ कामनेस डे बाय डे यू विल फाइंड दैट योर कॉर्टेक्स इज बिकमिंग मोर थिकर एंड थिकर, कॉर्टिकल थिकनेस, ये 2012 के आसपास ये पेपर रिलीज हुआ था कि मेडिटेशन इंप्रूव्स द कॉर्टिकल थिकनेस। अब अल्ट्रा माइक्रोस्कोप से अगर देखेंगे तो वो जो कॉर्टेक्स का लेयर है जैसे किसी फल के ऊपर छिलका होता है या जैसे बार्क ऑफ द ट्री होता है वैसे ये कॉर्टेक्स का लेयर होता है। माइक्रोस्कोपिकली अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिकली कि दैट लेयर ऑफ कॉर्टेक्स इज आल्सो हैविंग सिक्स सब लेयर्स, यानी वो जो न्यूरॉन्स हैं वो सिक्स पिरामिड्स में एडजस्ट हुए हैं, उनकी रचना ऐसी। लेकिन आम लोगों में दिस सिक्स लेयर्स आर नॉट वेल डिफाइंड, ऑलमोस्ट आउटर जो थ्री लेयर्स होते हैं वो उन लोगों में ना के समान है। और वही है कि जो लोग रोज मेडिटेशन कर रहे हैं डे बाय डे देयर इज अ इंप्रूवमेंट इन ऑल सिक्स लेयर्स एंड इन दोज पीपल यू कैन सी ऑल सिक्स लेयर सेपरेटली। और ये कहा जाता है कि आउटर थ्री लेयर्स जो है दे परफॉर्म इंट्यूटिव वर्क मोर, ठीक है। तो यहां तक लोगों ने रिसर्च किया है। वैसे मेडिटेशन में पहले पहले रिसर्च हुआ तो वो पहले हार्मोन्स के ऊपर किया था कि ड्यूरिंग मेडिटेशन स्ट्रेस हार्मोन बिकम लेस, एंड अगर आपने 20-30 मिनट तक मेडिटेशन कंटिन्यू किया तो एट ब्लड लेवल द हार्मोन्स आर बैलेंस्ड, तो वो सही बताता है कि आपका सिंपैथेटिक और पैरासिंपैथेटिक बैलेंस हो चुका है। बाद में इन लोगों ने थोड़े एक्सपेरिमेंट किए ब्रेन वेव्स के ऊपर, तो उन्होंने देख लिया कि व्हेन यू आर इन इरिटेटिव स्टेट समहाउ एंजाइटी डिप्रेस्ड स्टेट योर ब्रेन वेव्स आर मोर देन 14-28 हर्ट्ज़। लेकिन जब आप मेडिटेशन करते हो तो ऐसे ग्राफ मिलते हैं कि बिफोर मेडिटेशन दैट वॉज बीटा वेव इन बिटवीन 14-28, लेकिन बाद में आफ्टर मेडिटेशन द ब्रेन कम्स एट अल्फा वेव्स दैट इज इन बिटवीन 8-14, एंड दैट अल्फा वेव इंडिकेट्स रिलैक्सेशन ऑफ द ब्रेन, बट दिस इज फर्स्ट लेवल। Again, if you continue the meditation or if you do repeatedly, then you get the waves in between 4-8 hertz, that is called as a theta wave, and this is deep relaxation. And it is said that if you keep your brain at theta level as long as possible, then that brain have power or get developed for intuitive work. Any bolte na ki dimag kaisa rakho kakdi jaisa, ककड़ी जैसी ठंडी होती है अंदर से, वैसे आपका दिमाग रखो, वैसे आपका ब्रेन रखो, यानी उतना ठंडापन रखो। आज हम महेंद्र सिंह धोनी को बोलते हैं कि ककड़ी जैसा दिमाग है, कि किसी भी कंडीशन में वो एक्साइट नहीं होता, इसलिए लास्ट के 2-3 बॉल में या 2-3 ओवर में उन्होंने मैच को पलट दिया है, पेशेंस रखा। वो 2020 की मैच जब पहली बार जीत ली थी तो कितना बड़ा पेशेंस रखा था उन्होंने। तो बात ऐसी है कि You have to keep that patience, you have to keep that calmness, बस अपने आप बाकी का काम होने वाला है। Okay, so unnecessary neural circuits that get reduced, and now these cells which refreshed
जैसे कंप्यूटर को रिफ्रेश का बटन दबाने के बाद वो उसकी एक एनर्जी बढ़ती है, एक अपडेट होता है, वैसे हम रोज मेडिटेशन करते करते इन कॉर्टेक्स जो है उनको अपडेट कर रहे हैं थोड़ा, एंड नाउ दे विल वर्क फॉर इंट्यूशन एंड रिमेंबर दैट इज द नेचुरल फिनोमिना. वो आपके लिए सरप्राइज होगा, बस वो कब होगा मैथमेटिकली अब कितने मिनट में होगा ऐसा मत पूछो. जैसे पेड़ को रोज, तुलसी का पेड़ है तो रोज ऐसे पानी डालने के बाद नापो मत कितना बढ़ गया है, बस रोज थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहो, धीरे धीरे वो बड़ा होता जाएगा, फूलेगा फलेगा. वैसे रोज मेडिटेशन करते रहो इफ यू फॉलो रेगुलर एक्टिविटीज. छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट रखो. किसने कहा कि रोज 2 घंटे बैठो मेडिटेशन के लिए? चलो 10 मिनट सही, 15 मिनट सही, लेकिन रिपीट. लोगों का होता कैसे है मालूम? आरंभ शुरू का मतलब ऐसे कभी कभी कुछ डिस्कोर्सेस सुनते तो प्रभावित होते कि चलो आज से मेडिटेशन स्टार्ट, तो फिर घर में ऐसा माहौल बना देते कि अभी मैं इस रूम में मेडिटेशन करूंगा. उस वक्त टीवी जोर से नहीं चलना चाहिए, कोई किचन से भी सीटी की, कुकर की सीटी की आवाज नहीं आनी चाहिए, डोंट डिस्टर्ब. पहले 2-3 दिन ऐसे करारा उनका ये होता है मेडिटेशन, यानी वो पूरे घर में ऐसे भय का माहौल क्रिएट करते कि अब मैं तपश्चर्या कर रहा हूँ, कोई अगर ब्रेक करेगा ना तो ऐसा शाप दे दूंगा, जन्म जन्म तक आप भूल नहीं पाओगे. होता है ना ऐसे? तो फिर कुकर की सीटी होती है तो ऐसे वो बंद करो, ऐसे हो जाता है. अरे कुकर की सीटी है, बजेगी ना. लेकिन लोगों को ऐसा लगता है कि बाहर का वातावरण शांत होने दो फिर मैं शांत हो जाऊंगा, और मेडिटेशन कहता है ऐसा नहीं, तुम शांत हो जाओगा बस इट इज बाहर का वातावरण कैसा भी हो. तो शांति ऐसा नहीं है कि बहुत जहां साउंड नहीं है वहां जाके मैं चुप बैठू. अरे ऐसे चुप बैठकर भी शांत नहीं होने वाले, क्योंकि आपके मन में विचार चल रहे हैं. अब जो रियल शांत होता है वो बाजार में भी है तो भी शांत है. अब देखो ही इज इन द क्राउड बट स्टिल ही इज अ पीसफुल पर्सन. ठीक है, तो बाद में मेडिटेशन के ऊपर और प्रयोग हुए तो उनको पता चला कि ये थीटा वेव्स के भी और आगे, यानी और रिलैक्स्ड डेल्टा वेव्स होते हैं, तो वो भी अचीव करेंगे तो आप समाधि के निकट गए हो. ठीक है, तो ऐसे इलेक्ट्रिकल स्टडी हुआ उसकी एक मर्यादा है, लेकिन कुछ हद तक उसने बता दिया कि आखिर क्या हो रहा है ब्रेन में. तो ब्रेन वेव्स जो है उनकी फ्रिक्वेंसी बदल रही है, और आपका ब्रेन ये 4 से 8 हर्ट्ज पर अगर ज्यादा से ज्यादा समय तक रहना सीख जाएगा तो समझो आप मेडिटेशन में आगे ग्रो अप हो रहे हो, आपके ब्रेन सेल्स आगे ग्रो अप हो रहे हैं, ये आपका गोल है. ठीक है, बाद में 1990 के बाद लोगों का ज्यादा लक्ष्य जो था वो ब्रेन केमिकल्स के ऊपर रह गया कि सम केमिकल्स आर एक्टिवेटेड. तो पहले पहले यही बता दिया कि सम केमिकल्स ओवर एक्साइट द ब्रेन सेल्स एंड नाउ वी हैव टू ब्रिंग कामनेस, सो कामिंग केमिकल्स विल बी मोर इफेक्टिव. और ये उन्होंने देख भी लिया कि आफ्टर द एक्सपेरिमेंट ऑफ मेडिटेशन सम कामिंग केमिकल्स लाइक एंडोरफिन, एनकेफेलिन, जैसे गाबा, गामा मोनोबिटेरिक एसिड, या 5-हाइड्रोक्सी इंडोलियक्टिक एसिड, या सेराटोनिन, ये केमिकल्स बढ़ते हैं एंड दैट सस्टेन द कामनेस. बाद में फिर साइंटिस्ट ने ये भी ढूंढ लिया कि ऐसा है कि ठीक है कामनेस आ गया, लेकिन नाउ इट इज अ सिचुएशन ऑफ हैविंग ए ट्रांस, कि आपका ब्रेन किसी ट्रांस में जाकर कुछ अलग एक्सपीरियंसेस लेने वाला है. सो देयर मस्ट बी सम ट्रांस गिविंग केमिकल्स, और उसके बारे में रिसेंटली कुछ वर्क हुआ है, तो उसमें एक DMT द स्पिरिट मॉलिक्यूल, ये बुक अच्छा है, उसमें उन्होंने बता दिया कि DMT डाइमिथिल ट्रिप्टामाइन, ये जो केमिकल है, दिस केमिकल विच इज फॉर्म्ड इन द पिनियल ग्लैंड और समहाउ इन द मिड ब्रेन, इट इज समहाउ ट्रांस गिविंग केमिकल. तो ये केमिकल जब ब्रेन में बढ़ता है देन इट लीड्स द ब्रेन सेल्स टू गो टुवर्ड द हायर सेंसेस. अब क्या होता है देखो, दैट मीन्स दैट इंक्रीजेस द एक्टिविटी ऑफ ब्रेन सेल्स और परफॉर्मेंस ऑफ द ब्रेन सेल्स, इट इज अ बूस्ट फॉर ब्रेन सेल्स. प्रॉब्लम क्या है, लोगों को शॉर्टकट में मजा होता है,
कि इस प्रकार से बहुत दिनों तक मेडिटेशन करके ये केमिकल कमाओ, ये अच्छी बात है, लेकिन लोग कहते हैं अरे केमिकल ही है तो बाहर से लेते हैं ना, 2 मिनट में काम हो जाएगा। और वही होता है कि कुछ लोग ऐसे शॉर्टकट ढूंढते कि ऐसे फिर चिल्ली में ऐसे थोड़ा गांजा भर दो और फिर ऐसे करके फिर मेडिटेशन के लिए बैठो। कभी कभी ऐसे छोटे से मात्रा में ये केमिकल लेकर कुछ लोग एक बड़ा प्लेजर पाते हैं, हालांकि इट इज अ केमिकल फिनोमिना एंड लेटर ऑन इट क्रिएट द एडिक्शन। तो ऐसा करके जो थोड़ा आनंद पाते हैं उन लोगों में दिन ब दिन होता क्या है, दे डोंट बिकम द योगी बट दे बिकम ड्रग एडिक्टेड पेशेंट्स। लेकिन शॉर्टकट होता है ना, है ना, नहीं तो ये रोज ऐसे ब्रेथ अवेयरनेस बॉडी अवेयरनेस कितना लोगों को बोर होता है ना ये मेडिटेशन करना, तो इससे तो बेहतर है कि बस थोड़ा सा मेडिसिन ले लो इस प्रकार का, और एक जैसे भांग पी लिया तो कैसे आदमी रात पर हंसता रहता है, वैसे वो प्लेजर पाने की कोशिश करते। तो ऐसी भी कोशिश हुई है, कहीं ना कहीं वेदों में भी ये संजीवनी नाम की वनस्पति होती है, वो सिर्फ हिमालय में मिलती है, उसका रस पियेंगे तो वो ट्रांस मिल जाता है, होता है ऐसे। लेकिन मैं कहता हूँ कि डोंट यूज सच शॉर्टकट्स, इंस्टेड ऑफ दैट ट्रेन योर ब्रेन टू मैन्युफैक्चर दोज केमिकल्स बाय योर ओन इफर्ट, है ना, कि मेहनत की कमाई होनी चाहिए। दूसरों की मदद लेकर ऐसे लेंगे, होता है ना कि दूसरों के गुंडों की मदद लेकर आप कुछ काम करोगे तो बाद में वो सर पर चढ़ जाते, वैसे है कि इफ यू टेक द हेल्प ऑफ सच एक्सटर्नल केमिकल्स देन योर ब्रेन बिकम डिपेंडेंट, तो ये ब्रेन की डेवलपमेंट नहीं है, हानि है। और इसीलिए मेडिटेशन में मस्त रहो, डे बाय डे यू लर्न हाउ टू क्रिएट दोज केमिकल्स। तो ये केमिकल फिनोमिना है। बाद में रिसेंटली ये साइंटिस्ट ने और एक प्रयोग किया कि आखिर जब ट्रांस का वक्त आता है तब ब्रेन का कौन सा पार्ट ज्यादा एक्टिवेट होता है, तो एक कुछ लोगों ने ऐसे टाइटल देना शुरू किया गॉड स्पॉट। तो दैट मीन्स देर आर सर्टन ब्रेन सेंटर्स, इफ यू एक्टिवेट देर आर गॉड स्पॉट्स, दैट मीन्स दैट ट्रांस गिविंग ब्रेन सेल्स आर देयर, दैट इज वन व्यू। After all, it is a whole cortical phenomena. But in that, definitely the frontal lobe, you see the our both hemispheres. So in each hemisphere, there are 4 lobes, frontal lobe, parietal lobe, temporal lobe, and occipital lobe. Aisa samjho, occipital lobe is a vision department. Temporal lobe is a auditory department. And other all senses you get in the parietal lobe, okay? And you see all 3 lobes, what they perceive, they give information to the main boss, that is your frontal lobe. And on the basis of that, your frontal lobe now think something and analyze something and decide something, okay? So that means furthermore, after perception, further processing that happen in the frontal lobe, and फ्रंटल लोब टेक द डिसीजन। तो वो किंग है, ब्रेन में भी सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो फ्रंटल लोब है। अभी क्या हुआ है, अभी आपने आपके फ्रंटल लोब को कितना बिजी रखा है, आप देखो कि फ्रंटल लोब कैसे काम करता है। आप जस्ट एक एग्जांपल के रूप में कि आप किसी रूम में आ जाते हो, खिड़की का पर्दा देखते हो, एंड इमिजिएटली यू नो द यू परसीव दैट कलर ऑफ द क्लोथ and then you give message to the frontal lobe, and frontal lobe fraction of second में एक processing करता है, अरे 3 साल पहले भी मैंने ऐसे color के कुछ dress लिए थे, अच्छे थे, कितना जल्दी। जैसे कोई लोग कवेलधाम में आते हैं, है ना, कि अरे 2010 में हम थे तब ऐसे ऐसे था मटेरियल, यहाँ ये ट्री था, यहाँ ये था, अब कितना बदल गया है। हाँ, जैसे आप कवेलधाम में प्रवेश करते हो बोलते हो अरे कितना बदल गया है, नई बिल्डिंग आ गई है। On which basis you say? Because there is a memory. So when you perceive something at present, now according to that experience, the memory is activated and all that input goes to the frontal lobe and frontal lobe make analysis. कितना बदल गया है कवेलधाम, भालेकर सर भी कितने बदल गए हैं, पहले बाल बहुत काले थे अब थोड़े बदल गए हैं, ऐसा होता है।
सो दिस इज हाउ योर फ्रंटल लोब वर्क. नहीं तो कभी कभी कैसे होता है, देखो एट दैट टाइम इमोशनल सेंटर ऑल्सो गिव इनपुट टू द फ्रंटल लोब. अरे ये खिड़की का पर्दा देखा था, ऐसा ही ड्रेस मैंने बीवी के लिए लिया था और उन्होंने कहा तुम्हारा चॉइस खराब है. देखो तो उस वक्त आप पर्दा देख रहे हो लेकिन अंदर ही अंदर आपके अंदर क्रोध आ रहा है. तो देखो हाउ दैट मेमोरी इमोशंस एंड योर प्रेजेंट परसेप्शन ऑल कंबाइनली वर्क्स इन दिस प्रोसेसिंग. और ये फ्रंटल लोब का अननेसेसरी वर्क शुरू हो जाता है. एंड प्रॉब्लम इज दैट थ्रू आउट द डे इन कॉन्शियस स्टेट योर फ्रंटल लोब इज परफॉर्मिंग अननेसेसरी वर्क 90-95%. कचरा ही है जो आवश्यक नहीं है. ओके सो थ्रू मेडिटेशन यू ट्रेन योर फ्रंटल लोब टू गेट डिटैच्ड फ्रॉम अननेसेसरी सर्किट्स. है ना, आप क्या कहते हो, चलो भगवान का नाम लेते रहो, ये भी एक मेडिटेशन है, या कोई मेडिटेशन का एक ऑब्जेक्ट ले लो. दैट मीन्स यू ट्रेन योर फ्रंटल लोब टू रिमेन ऑन दैट ऑब्जेक्ट, means to remain apart from these complexes which are unnecessary. है ना, ये फायदा है कि आधे घंटे के लिए भी या 20 मिनट के लिए भी आप केवल ब्रेथ पर काम कर रहे हो. That means you just turn your frontal lobe towards only one object and as possible you try to stay on that one object. What is the result? Result is that your frontal lobe get detached from other inputs. आप देखो कि frontal lobe धीरे धीरे बाकी के तीन lobe से जो हर क्षण input आ रहे हैं उससे थोड़ा detach होना सीख जाता है. होता है ऐसे, ये brain का frontal lobe का phenomenon है. कभी कभी देखो आप crowd में बाजार से जा रहे हो लेकिन आप एक विचार में हो and that become your one object and your frontal lobe stick with that one object. बाजू से कार गई, कोई पीछे से पुकार रहा है, आपको याद ही नहीं, आपको परसीव हुआ ही नहीं, बिकॉज योर फ्रंटल लोब इज नॉट रेडी टू वर्क ऑन इट. ये ऐसा हो सकता है तो ये मेडिटेशन में भी होता है. योर फ्रंटल लोब लर्न टू रिमेन ओनली ऑन वन ऑब्जेक्ट, तो आपने उसके ऊपर जो 95% वर्कलोड था वो कम कर दिया एंड यू रिलैक्स योर फ्रंटल लोब इन दिस वे. एंड नाउ दैट रिलैक्स्ड फ्रंटल लोब, दैट relaxed gray matter now work for intuition. ये बात है कि meditation में कैसी policy है. एक story ऐसी है कि एक आदमी को एक जिन, जैसे अलाउद्दीन को जिन ऐसे पूरा मिल जाता है, तो वैसे एक आदमी को एक जिन मिलता है, कहता है तुम्हें जो चाहिए वो मैं करके दिखाऊंगा, तुम सिर्फ मुझे काम बताओ, तुम सिर्फ मुझे काम बताओ मैं करूंगा. तो आदमी कहता है अच्छी बात है, लेकिन वो बोलता है मेरी कंडीशन सुन लो कि तुम मुझे हमेशा काम बताओगे, अगर तुमने मुझे काम नहीं बताया तो मैं तुम्हें मारूंगा. बोलता है हाँ ठीक है ठीक है, अरे काम क्या, बहुत काम. तो फिर वो कहता है ठीक है काम करो, मेरे लिए दो बिल्डिंग बनाओ. ये जो जिन है वो कुछ ही क्षणों में बनाता था, फिर ये बनाओ ये बनाओ ये बनाओ. अब ये हैरान हो गया कि यार क्या करूं मैं, ये इसको कुछ भी बताओ ये कुछ ही सेकंड में बना देता है. अब मैं हैरान हो गया कि आप बताने के लिए मेरे पास कुछ रहा नहीं. तो फिर उसकी बीबी एक सलाह देती कि मैं जैसे कह रही हूँ उसे उसको बताओ. बहुत बार बीबी का कहना अच्छा होता है. रामकिशन सुन लो, बहुत बार बीबी का कहना बहुत अच्छा होता है. कि वो क्या कहती है कि ठीक है उस जिन को आप एक काम दे दो कि एक पोल है बड़ा, उसको कहो पोल से ऊपर चढ़ो नीचे आओ, फिर ऊपर चढ़ो नीचे आ जाओ, जब तक मैं स्टॉप नहीं बोलता तब तक करते रहो. ओके तो इसका मतलब उस जिन को एक ही वर्क दिया और उसी वर्क में वो अटक गया, तो फिर इसके ऊपर का जो बोझ है वो कम हो गया ना. बस उन्होंने कहा कि अब स्टॉप मत कहो, मुंह से स्टॉप ये शब्द निकालो मत, बस काम हो गया तुम्हारा. तो यही है कि मेडिटेशन में क्या होता है, देखो योर माइंड इज रेडी टू डू सो मेनी एक्टिविटीज, योर फ्रंटल सेल्स आर ईगर टू परफॉर्म सो मेनी न्यूरल सर्किट्स, ये जिन की तरह. और उस जिन को, ये फ्रंटल लोब वाले जिन को हम एक ही काम देते हैं, जस्ट रिमेन ऑन वन ऑब्जेक्ट.
जैसे उस जिनको कहा उस पोल पर चढ़ो उतरो बस उसी पर स्टिक रहो, बाकी के काम करने का मौका ही नहीं क्योंकि ये काम खत्म ही नहीं हो रहा है। वैसे मेडिटेशन में व्हेन यू चूज एनी वन ऑब्जेक्ट व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ दैट द फ्रंटल लोब स्टिक विथ ओनली वन ऑब्जेक्ट सो ही लर्न टू रिफ्यूज अदर ऑल इनपुट्स एंड दिस इज इट्स रिलैक्सेशन। ठीक है, तो बीच बीच में थोड़े थॉट्स आए तो भी बस मेहनत करके फिर एक बार उस ऑब्जेक्ट पर आ जाओ, यही आपकी कला है और कुछ नहीं। इसीलिए मेडिटेशन में जीतना है तो बार बार करते रहो, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। मैं कहता हूँ लोग मेडिटेशन के प्रयोग उतने डिटेल करते नहीं, या जैसे एक दसवीं की कक्षा में या बारहवीं की कक्षा में जो स्टूडेंट होते हैं वो कितना स्टडी करते हैं, कितना समय देते हैं, जो यूपीएससी का अभ्यास कर रहा है वो कितना समय देता है, चलो जो जैसे तेंदुलकर जैसे वो क्रीड़ा का अभ्यास कर रहे तो कितना समय देते, उतना समय तो मेडिटेशन के लिए देके रखो। देखो फिर कुछ ही दिनों में कुछ ही महीनों में आप उस अचीवमेंट को पा लोगे। अभी होता क्या है, वी आर नॉट प्रोवाइडिंग इनफ टाइम, बस ऐसे 5 मिनट 10 मिनट करेंगे फिर ये डिफिकल्ट है, बोर हो गया, ऐसे करके आप करते ही नहीं। नहीं तो आप पेंडिंग रखते हो, चलो 1 जनवरी से मेडिटेशन शुरू करेंगे, चलो फिर अभी शादी के बाद 2 साल हो जाने दो फिर मेडिटेशन के प्रयोग शुरू करेंगे। एवरी टाइम यू कीप इट पेंडिंग और करते करते बाद में कहते हो रिटायरमेंट के बाद हम मेडिटेशन करेंगे, वो भी नहीं हो पाता, दिस इज वो होता। तो फिर लास्ट में आप डिसाइड करते हो अगले जन्म में मैं गौतम बुद्ध जैसा जल्दी से जल्दी मेडिटेशन के लिए उतरूंगा बस। तो ये इस प्रकार से कंक्लूड हो जाता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि मेडिटेशन बहुत डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं है, बस जिस लगन से एक बच्चा स्टडी कर रहा है, जिस लगन से वो यूपीएससी का बच्चा स्टडी कर रहा है, जिस लगन से एक मेडिकल का स्टूडेंट अभ्यास कर रहा है, उसी लगन से अगर आप मेडिटेशन का अभ्यास करोगे तो वो मिलने ही वाला है। लोग करते नहीं, प्रॉब्लम ये है कि लोग ऐसे शॉर्टकट में जैसे मंदिर में जाते वक्त बस बाद में सिर्फ ऐसे करके आया भगवान ठीक है तुरंत गए, ऐसे होता है कि वो केवल मेडिटेशन की चेष्टा करते हैं, कुचेष्टा होती है वो कि वो मेडिटेशन सीरियसली नहीं करते। मेडिटेशन का पहला पार्ट जो होता है ना वो थोड़ा बोरिंग लगता जरूर है, यार ये क्या कर रहा हूँ, थॉट्स आ रहे हैं, लेकिन करते जाओ। मैं कहता हूँ कि एक बार आपने वो रास्ता अपनाया है ना तो चलते जाओ, तो पहले पहले वो बोरिंग रोड है लेकिन बाद में आपको जैसे जैसे न्यू माइलस्टोन्स लगने लगेंगे आपका रास्ता बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। मेडिटेशन का रास्ता बहुत गहरा है और आप जितने गहरे जाओगे उतना गहरा है और फिर बहुत अद्भुत अनुभव देने वाला है, बहुत अच्छा अनुभव देने वाला है। इसलिए मैं कहता हूँ कि कभी दूसरों से मेरी कुंडलिनी जागृत हो जाएगी और फिर मैं समाधि पाऊंगा ये अपेक्षा मत करो। आप अपने कर्म पर भरोसा रखो, आप अपने में कुछ एक्सपेरिमेंट करते रहो और वो एक्सपेरिमेंट को दोहराते रहो, रिपीटेशन, अगेन आई एम रिपीटिंग दैट रिपीटेशन इज इम्पोर्टेंट। आप बार बार करो, प्रैक्टिस करो। कोई अगर थोड़ा कला में अगर एक नाटक की तालीम कर रहा है, जितना वो डायलॉग बार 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 पढ़ेगा, जितनी बार वो प्रैक्टिस करेगा उतनी बार वो रिफाइन होता जाएगा, है ना। तो वही तो बात है कि आप जितनी बार मेडिटेशन करते जाओगे हर बार रिफाइन होने वाले हो, हर बार ब्रेन में एक नया पॉजिटिव प्रोग्रामिंग क्रिएट होने वाला है, पुशअप मिलने वाला है। तो इसीलिए मेडिटेशन जो है उसको थोड़ा इजी बनाओ। अब मेडिटेशन के ऑब्जेक्ट क्या होने चाहिए, लोगों में ये भी एक बहुत बड़ी होती है कि कुछ लोग ऐसे बोलते हैं कि ऐसा समझो कि हृदय में एक कमल है, कमल के अंदर एक ऐसा स्वस्तिक है, स्वस्तिक पर यहाँ भगवान विष्णु लटके हुए हैं, यहाँ शिव जी है, पता नहीं कैसे अजीब अजीब इमेजिनेशन होते हैं। इतना डिफिकल्ट मत बनाओ, इससे तो बेहतर है मैं कितनी बार बताता हूँ कि चलो घर में बैठे हो ना तो ये घड़ी होती है ना तो घड़ी की आवाज टिक टिक है ना वो गिनते रहो, एक भी आवाज मिस नहीं होनी चाहिए, आप गिनते रहो एक तो मन ही मन में, तो उस घड़ी की आवाज सुन लो गिनो
आप फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए भी यहाँ वहां नहीं जाओगे, आपका मन यहाँ वहां नहीं जाएगा, क्योंकि हर सेकेंड आपको अलर्ट रहना पड़ेगा। तो ऐसे केवल टिक टिक आवाज सुनते रहो, गिनते रहो, देखो आधे घंटे के बाद क्या होता है। अरे आधे घंटा क्या, आप 5 मिनट काउंट करके देखो तो पता चलेगा कि ब्रेन कितना इजीली कॉन्सेंट्रेट होता है। तो प्रयोग हल्के रखो, प्रयोग सिंपल रखो। ये इंपॉर्टेंट नहीं कि आप कौन सा प्रयोग कर रहे हो, इंपॉर्टेंट ये है कि वो प्रयोग आप बार बार दोहरा रहे हो, और बेहतर होगा। आप अपने शरीर के ऊपर का ऑब्जेक्ट रखेंगे कि ब्रेथ अवेयरनेस, सबसे इजी मेडिटेशन में वही मानता हूं कि सांस को महसूस करते रहो, हवा अंदर आई हवा बाहर आई। जैसे पहरेदार होता है ना, सिक्योरिटी गार्ड, वो दरवाजे पर पहरा अच्छा देता है, वैसे यहाँ पहरा दे दो, हवा आ रही है हवा जा रही है, हवा आ रही है हवा जा रही है। जैसे एक सिक्योरिटी गार्ड हर एक अंदर आने वाले की डायरी में रिपोर्ट करता है, हर एक बाहर जाने वाले की रिपोर्ट करता है, वैसे हर एक सांस की रिपोर्ट ले लो, हर एक सांस को महसूस करो, चाहे तो गिन लो कोई बात नहीं। देखो इजी मेडिटेशन है और इससे आप आगे जाने वाले हो, बहुत आगे जाने वाले हो। नहीं तो कुछ लोगों के चक्रा मेडिटेशन, चक्रा हीलिंग के प्रोग्राम होते हैं और फिर अजीब अजीब प्रकार होते हैं उसमें। मैं कहता हूँ अगर इमेजिनेशन में डिफिकल्टी है तो प्रेजेंट का कोई ऑब्जेक्ट ले लो, बस वही काफी है। तो शरीर के ऊपर जो संवेदना आ रही है उसको महसूस करते रहो, या ये सांस को महसूस करते रहो, या बाहर की जो आवाज है, जैसे मैंने वो टिक टिक आवाज बताई, ऐसी आवाज जो है उसको महसूस करते रहो। ये सिंपल मेडिटेशन है और ये करते रहो। कि मैं इस कंपनी का वेइंग मशीन लिया तो ही वेट लिया तो ही मुझे मेरे मसल डेवलप होने वाले, ऐसा नहीं है। एक पत्थर भी उठाकर आपने ये किया तो भी मसल डेवलप होने वाले हैं। व्हाट इज इंपॉर्टेंट, रिपीटेशन। कि ये जो डंबेल है वो कौन से कंपनी का ले लो, अरे कौन सा भी ले लो, करते रहो, है ना, करते रहो, ये इंपॉर्टेंट है। लोगों में बहुत सालों तक यही जंबलिंग चलता रहता है, जंबलिंग, मेरा जंबलिंग हो रहा है, मतलब क्या जंबलिंग हो रहा है, मेडिटेशन का ऑब्जेक्ट क्या रखे। और फिर बोलते पहले मैं भगवान शिव जी का नाम लेता था ओम नमः शिवाय, बाद में किसी ने बताया कि नहीं तुम विष्णु का नाम ले लो, फिर मैंने विष्णु का नाम शुरू किया लेकिन फिर भी कन्फ्यूजन होने लगा, फिर किसी ने कहा हनुमान जी का नाम ले लो, तो अभी मेरा कन्फ्यूजन हुआ है। मैंने कहा कुछ नहीं कन्फ्यूजन, तुम्हारे ऐसे मंत्र जाप से ऊपर भगवान के बीच में क्या झगड़ा चला है क्या, कि देखो ये मेरा तुमने खींच लिया दो भक्त, ऐसा कुछ नहीं। मैंने कहा इट इज अ एक्सरसाइज, आपने इस डंबल को उठाकर एक्सरसाइज करा लिया, दूसरे डंबल को उठाकर एक्सरसाइज कर लिया, आफ्टर यू आर डूइंग एक्सरसाइज, कोई भगवान आपके ऊपर नाराज नहीं होने वाले कि मैंने इसका नाम लिया उसका नाम लिया, कोई प्रॉब्लम, यू आर डूइंग योर एक्सरसाइज। तो जैसे फिजिकल एक्सरसाइज है वैसे मेंटल एक्सरसाइज भी है। सो व्हेन यू आर फॉलोइंग एनी टाइप ऑफ मेडिटेशन, एनी एक्सपेरिमेंट ऑफ मेडिटेशन, यू आर रिफाइनिंग योर कॉर्टेक्स, है ना। तो फिर ब्रेथ अवेयरनेस हो, बॉडी अवेयरनेस हो, या अवेयरनेस ऑफ एक्सटर्नल साउंड हो, या मंत्रा चैंटिंग हो, यू आर रिफाइनिंग योर कॉर्टेक्स। इसी बहाने कॉर्टेक्स किसी एक ऑब्जेक्ट को पकड़ना सीख जाता है ना। माँ कैसे कहती है बच्चे को, बच्चा तो पूरा कहता है माँ मैं खेलने जाऊं, माँ कहती है नहीं तुम पूरे गांव में यहाँ वहां दौड़ते रहते हो, बाद में ढूंढना पड़ता है, पता नहीं कहाँ जाते हो, फिर कॉम्प्रोमाइज होता है, ठीक है माँ मैं घर के सामने ही खेलता हूँ, तो माँ कहती है ठीक है अब मैं परमिशन देती हूँ। वैसे है मेडिटेशन में, क्या आपका मन यहाँ वहां ऐसा भटकता है जैसे एक बालक पूरे विलेज में भटकता है, और फिर मेडिटेशन से आप उसी बालक को आपके मन को कहते हो ठीक है तुम्हें भटकना है तो एक ऑब्जेक्ट पे भटको, एक ही आंगन में भटको, ये आपका ऑब्जेक्ट है। तो कोई भी हो, माँ कहते इस पेड़ के सामने खेलते रहो मुझे दिखना चाहिए, कभी कहे कि नहीं इस झूले के पास करो मुझे दिखना चाहिए, इट आफ्टर ऑल यू लिमिट दैट यू नो ओवर एक्टिविटी ऑफ माइंड। जो माइंड 100 जगह 1000 जगह जाने वाला है उसको एक जगह बांध देते हो, जैसे उस जिम को आपने एक पोल से बांध दिया, जैसे यू ट्रेन योर माइंड टू रिमेन स्टिक ऑन वन ऑब्जेक्ट, दिस इज मेडिटेशन। देशबंध चित्तस्य धारणा, चित्तस्य देशबंध, कि किसी एक देश में किसी एक जगह मन को बांध लो,
जितना हो सके उतना प्रयास कर लो, जितना मन उस ऑब्जेक्ट पर बंधा रहेगा अपने आप ब्रेन की शक्तियां खुलने लगेगी। तो मेरे ख्याल से मेडिटेशन के बारे में जो मैंने ये एक्सप्लेनेशन दिया है वो इतना काफी है, ठीक है, इतना तो क्लियर हो गया कि हम क्या कर रहे हैं, ब्रेन में क्या होने वाला है, अब बस करना काफी है। तो ज्यादा थ्योरी भी मत पढ़ो, इतना जो साइंटिफिकली बताए उतना बहुत है, ज्यादा प्रैक्टिस करो। तो ब्रेथ अवेयरनेस हो या बॉडी अवेयरनेस हो या मंत्रा चैंटिंग हो, ओम चैंटिंग हो, करते रहो। लोगों के क्वेश्चन अननेसेसरी होते हैं कि सर मैं ओम चैंटिंग का अभ्यास करता हूँ, लेकिन क्या है कि इस उपनिषद ने कहा कि अ से डबल उ होना चाहिए, उ से डबल म होना चाहिए, और फिर उनका अजीब सा यू नो व्यवहार होता है कि अ मैं कहता हूँ छोड़ो, जैसा हो रहा है वैसे करो, जैसा हो रहा है वैसे करो, है ना। कि वो क्रिकेट खेलने वाले को हम कैसे कहेंगे कि तुम्हारी बैट इस एंगल से इस एंगल में जानी चाहिए, अरे सहवाग की इस एंगल में जाती है, तेंदुलकर की इस एंगल में जाती है, द्रविड़ की इस एंगल में जाती है, वो अपने तरीके की। इसीलिए जो एक्सपेरिमेंट है आपको जैसा इजी लगे वैसे करो। उसमें लोग बोलते कि वो माला जपता था लेकिन बीच में माला गिर गई और फिर पता चला कि अभी अब कौन से नंबर पर आ गया था। मैं कहता हूँ क्या वहां भगवान गिन रहे क्या कि तुमने कितने नाम लिया और कितने रह गए, फिर बाद में वो उपस्थित हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। तो अननेसेसरी चीजों को महत्व मत दे दो, बस एक्सरसाइज करते रहो तो फिर आगे आगे और बढ़ते जाओगे। तो मैं समझता हूँ कि अभी थोड़ा टाइम हम क्वेश्चन आंसर को दे देंगे कि अभी इस लेक्चर में अगर फिर भी कुछ क्वेश्चन रहा है तो वो पूछे, और बाद में हम एक 10 मिनट के लिए मेडिटेशन करेंगे सब एक साथ मिलकर। तो एनीबडी वांट टू आस्क द क्वेश्चन? हाँ नमस्ते सर। हाँ जैसे कि आपने बताया, आई हैव वन स्टूडेंट ऑफ एपिलेप्सी 18 ईयर ओल्ड। हेलो। तो मतलब उसे स्थिर बताना, स्थिर बैठाना है तो मतलब यही प्रैक्टिस देनी है, हाउ टू मेक देम सिट फॉर ब्रेथ अवेयरनेस और ओम चैंटिंग। यस यस, प्रॉपर्ली देखो एपिलेप्सी का पेशेंट है तो उनके ब्रेन में वो न्यूरल सर्किट बार बार फायर होता है, मेरे ख्याल से आप उनके मेडिसिन भी चलते रहे होंगे। यस। तो उनको एक स्लो डीप ब्रीदिंग का अभ्यास दे दो कि बस ब्रीदिंग थोड़ा सा हल्का सा स्लो रखो या जैसा है वैसा रखो, और ये जो ब्रीदिंग में हवा अंदर आ रही है तो हवा का स्पर्श नासिका के अंदर महसूस करो। बस ये सोपा सिंपल एक्सपेरिमेंट उनको दे दो कि उस सांस को गिनते रहो, अंदर आकर चला गया तो एक, ऐसे 50 बार गिन लो, 60 बार गिन लो, 100 बार गिन लो, ऐसे छोटे छोटे 10 मिनट के प्रयोग कर लो तो उनमें थोड़ी शांति आ जाएगी, ठीक है। तो उनके लिए बाद में थोड़ा सा स्लो डीप ब्रीदिंग का प्रयोग है कि 5 सेकेंड तक सांस अंदर ले लो, 5 सेकेंड तक छोड़ दो, वो भी बाद में वो कर सकता है, लेकिन पहले पहले ये मत दे दो। पहले पहले इतना कहो कि तुम सिर्फ ब्रेथ को महसूस करो, हवा के स्पर्श को महसूस करो और सांस को गिनते रहो, तो उससे वो और डीपली रिलैक्स हो जाएंगे। थैंक यू। गुड इवनिंग सर। हाँ सर, एक्चुअली कहते हैं जो साइकोलॉजिकली ट्रबल पर्सन होते हैं लाइक डिप्रेस और मे बी सैड, तो उन्हें सजेस्ट करना चाहिए क्या दे शुड डू मेडिटेशन? हाँ, वो तो रेमेडी है उनके लिए, बिकॉज उनका ये भी कहना होता है कि दे कैन नॉट फोकस, वो कॉन्सेंट्रेट नहीं करते हैं क्योंकि उनको बार बार रिपीटेशन होता है ऑफ दैट सेम थॉट। तो इज इट लाइक गुड फॉर देम, दे शुड रियली डू द मेडिटेशन? बिकॉज वो एग्रीवेट हो जाता है उनका थॉट और उनकी फीलिंग एग्रीवेट हो जाती है। यस यस, एक्चुअली ये बहुत प्राइमरी अवस्था है कि कुछ लोग एंजाइटी डिप्रेशन में होते हैं, देन ऐसे शांत बैठकर किसी एक चीज पर ध्यान नहीं दे सकते जल्दी, इसीलिए उनके लिए ऑब्जेक्ट क्या करते हैं, थोड़ा डायनेमिक ऑब्जेक्ट रखते हैं। आजकल देखो कि ऐसे कुछ
ओशो ने जैसे डायनेमिक मेडिटेशन बना दिया कि भस्त्रिका प्राणायाम जो है कपालभाति है, वैसे मैं कहता हूँ कि ऐसे लोगों में मंत्रा चैंटिंग जो है वो अच्छा रहता है, वो उनके लिए प्लेजरेबल भी होता है कि किसी किसी एक छोटे मंत्र को ले लो, कोई भी एक शब्द हो और उसको बार बार दोहराते रहो। तो आजकल वही बहुत सिंपल टेक्निक बन गया कि बड़े बड़े योगी भी ऐसी माला लेकर उसकी और उसके काउंटिंग करते रहते। तो ऐसे लोगों में मंत्रा चैंटिंग से शुरू करो, जैसे महेश योगी ने 1970 में यूएस में ये ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन किया, तो उन्होंने मंत्रा चैंटिंग को ही 20 मिनट तक रिपीट किया और शांति पाली, हजारों लोगों ने शांति पाली। तो ऐसे लोगों में जब ब्रेथ अवेयरनेस बॉडी अवेयरनेस डिफिकल्ट लगता है तो वो मंत्रा चैंटिंग करें। थैंक यू वेरी मच सर। ठीक है, तो मुझे ऐसा लगता है कि अब थोड़ा, हाँ किसी को और पूछना है? ओके, तो थोड़ा हम अनुभव ले लेंगे। तो 10 मिनट के लिए हम सब जरा थोड़ा ब्रेथ को महसूस करेंगे। अब जरा कोशिश करो कि अपने सांस को जैसा है वैसा रहने दो, उसमें मॉडिफिकेशन मत करो जानबूझ के। कभी थोड़ा बड़ा होगा, कभी थोड़ा छोटा होगा, कोई बात नहीं, बस उसको महसूस करो। नासिका के द्वार पर उसका स्पर्श महसूस करो हवा का, और अंदर आकर चली गई तो एक ऐसे मन में गिन लेना, और अब हम एक 120 तक सांस को गिन लेंगे, और 120 पूरा होने के बाद फिर आंखें खोलेंगे। ओके, सो वी विल स्टार्ट दिस मेडिटेशन। Just close your eyes. Keep body stable. And now, bring your awareness inside your nostril at the tip. Feel the touch of air. The air is coming. Air is going. You will get cold touch when it comes inside, and you will get little warm touch when it goes outside. Very carefully try to observe where the air touched the nostril.
even your mind goes here and there, don't worry. Just bring on the breath and continue the work.
स्लोली ओपन योर आईज, धीरे से आंखें खोलिए। Now feel the lightness. After this experiment, now feel the lightness in your body. And if you feel lightness, this is the result of meditation. Hold this lightness as long as possible. Hold this peace as long as possible. So day by day, you are improving this lightness, calmness. This is how you are creating a positive environment in the brain. And then the brain cells will, get enriched for higher work. This is the fact, simple fact. Prepare your brain. How to prepare? Calm down your brain. So that lightness, calmness is your positive sign in the path of meditation. So day by day, you just be aware how that lightness and calmness is growing, developing more. So पूरे डेढ़ घंटे में अच्छा लगा और I hope कि हमने जो चर्चा की है थोड़ी scientific, थोड़ी traditional, थोड़ी practical, तो चाहे तो ये लेक्चर अगर रिकॉर्ड हुआ है तो बार बार सुन लो और फिर कुछ कुछ शब्द कुछ कुछ सेंटेंसेस जो मैं बोल चुका हूँ उस पर बार बार विचार कर लो तो उसमें जो गहराई है वो समझ में आएगी। ठीक है, तो फिर मेडिटेशन आसान हो जाएगा। अभी मुझे लगता है कि मेडिटेशन के ऊपर और कुछ बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, दिस एक्सप्लेनेशन इज इनफ। अब आपके लिए जरूरी है कि जो प्रैक्टिस आपने शुरू की है उसको कंटिन्यू रखो। तो थैंक यू कि आप लोगों ने मुझे थोड़ा मौका दिया आपको आपके साथ बोलने का। हार्दिक सर आप बोलिए। थैंक यू सर फॉर कमिंग इन। सो हमारा बस हमने सर को बोला कि सर एक सेशन हमारी कम्युनिटी के लिए चाहिए, सर ने बोला यस गो अहेड। और बहुत ही एकदम सिंपल भाषा में, जैसे इनकी बुक्स भी होती है वैसे ही ये सेशन भी वैसा ही रहा, एकदम टू द पॉइंट एंड स्ट्रेट। एंड जो उन्होंने एक सेंटेंस बोला कि हमारे दिमाग को ककड़ी की तरह रखना है, तो वो सेंटेंस हमेशा हमें याद रखना चाहिए दैट वी हैव टू बी एज कूल एज पॉसिबल, और वही होगा इफेक्ट हमारा मेडिटेशन का। सो यस सर थैंक यू सो मच। I think so. Gitanjali ji wants to share something. Gitanjali ji, go ahead. Hardik bhai, एक तो मैं पूछ सकती हूँ? हाँ हाँ। Yes sir. नमस्कार सर, मोहिनी। सर ये पूछना था कि normally ये बोलते हैं कि जब आप meditation में बैठते हो तो कहीं पर body का touch नहीं होना चाहिए। So ये सर कहाँ तक मतलब इसका क्या effect ऐसे होता है कि अगर suppose किसी को हम 10 मिनट तक नहीं बैठ सकते, फिजिकली डिस्टर्ब हो जाते तो मेंटली डिस्टर्ब होना बट ऑब्वियस है, तो अगर सपोर्ट के साथ कोई बैठे सो सर वो आप क्या सहमत है बदल। एक्चुअली मेडिटेशन इज द वर्क ऑफ माइंड, मन का काम है और मन का एक्सरसाइज है ना। तो कभी कभी किसी ने टच किया, किसी को टच हुआ कि कोई आपने हाथ में ले लिया, तो दैट स्टिम्युलेट्स योर थॉट प्रोसेस। ठीक है, इसीलिए वो कहते हैं कि जितना हो सके उतना आइसोलेट रहो, नहीं तो हाथ में से मोबाइल लेकर आप मेडिटेशन कर रहे हो तो कोई ना कोई उसके अनुसार थॉट्स आएंगे ना। कभी कभी मेडिटेशन करते वक्त बाहर से गाना सुनाई देता है और फिर आपको आपका थॉट वह उसी तरफ जाता है कि हाँ इस फिल्म का गाना है, उस फिल्म में ऐसा था वो था, तो माइंड डाइवर्ट होने की संभावना है। इसलिए उन्होंने कहा कि हाउ टू अवॉइड सच पॉसिबिलिटीज, अकेला रहो। यस गीतांजलि जी। सर वन मोर क्वेश्चन, जैसे कि आपने बताया कि वी हैव टू काउंट द ब्रेथ बट इन बिटवीन वी मिस द वी लॉस्ट इन द थॉट,
देखो अंदाज ले लो कहां से शुरू किया था कहां रुक गया था, थोड़ा आगे पीछे हुआ तो कोई प्रॉब्लम नहीं. And as usual, you are very simply explain about this difficult process. Yes. Nice session. Thank you very much. We would request, sir, to have more and more such sessions for our community or maybe some workshops. Now, online is the best way to communicate with the people. Ghar baithe, dusre vyakti ko ghar baithe communicate ho jao. So, Corona ne hume ek prakar ki gift de di hai ki ab online bhi aap communicate ho sakte ho. अच्छा कोरोना को हम थैंक्स देना चाहिए इसी बहाने. अर्चना जी सर थैंक यू वेरी मच, वेरी इनसाइटफुल सेशन इन अ वेरी सिंपल लैंग्वेज. ओके ठीक है, थैंक यू वेरी मच. थैंक यू वेरी मच सर. थैंक यू वेरी मच सर. थैंक यू सर. थैंक यू सो मच. थैंक यू सर.